सो हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूं प्रियंका और मैं हूं आर्यन गोयल। ढैंड है तो इसकी हो रखी है क्योंकि 2 दिन से ये स्कूल नहीं जा रहा है क्योंकि बीमार है। इसको हो चुका है कोल्ड एंड कफ। हाँ, पूरी छाती जो है इसकी जाम हो चुकी है और अब ले रहा है ये दवाई। तो इसको देते हैं दवाई। दवाई कम शरबत जैसी ज़्यादा है, पानी पकड़। और जब मैं छोटी थी ना, डॉक्टर हमेशा टैबलेट देता था, पीने वाली तो देता ही नहीं था। और जो कि मैं क्या करती थी, मैं कहती थी ले रही हूँ और यूँ रख के और थोड़ी देर बाद निकाल के और फेंक देती थी। आधा मेरे को क्यों देता, मैं भी फेंकूंगा। तो तेरी तो अच्छी है ना दवाई, तुझे तो पीने वाली दी गई है और मेरे को तो खाने वाली, और वो बहुत कड़वी होती थी भाई। इसकी तो मीठी होती है, अलग अलग टेस्ट की होती है, और मेरे वाली बिल्कुल कड़वी। और मेरी मम्मा ना मेरे को चीनी खिलाती थी, नानी टैबलेट के बाद चीनी खिलाती थी। तेरे को कैसी लगती है चीनी? अच्छी नहीं ना? मेरे को ना वो आइसक्रीम अच्छी लगती है अभी की अभी लाके में। हाँ, वो आइसक्रीम जमी हुई है इधर। और बाकी भाई कल है कन्या पूजन, तो उसकी भी तैयारी हमने पूरी कर ली है। मतलब उसकी भी पूरी तैयारी हमने कर ली है। हाँ, मैं और दादी प्लेट लिया और चने भी। कल बनेंगे घर में हलवा पूरी छोले। कल होगी पार्टी शाटी। चाटी नहीं, पार्टी पार्टी होएगी भैया। कल बच्चों की पार्टी होएगी। 2000 years later. आज तो कमाल ही हो गया। आर्यन ने मेरी बहुत सारी मदद करी। मैं ऊपर जो है सफाई कर रही थी, मतलब जो धब्बे पड़े हुए थे ना सीमेंट वगैरह के, उनको साफ कर रही थी। और मैं पानी डाल के वाइपर मार रहा था। और इसने इतना वाइपर मारा कि वो आज टूट ही गया। अलग अलग कर दिए उसके पुर्जे सारे। क्या कर रहा है? बता, इतनी तबीयत खराब और वो ये लगा रहा है। तो यहाँ चल रही है भाई सफाई। Later. तो आज है खाने में चावल, राजमा और ये क्या रखा हुआ है? व्हाट इज? कुलचा। कुलचा। आज तो खाने में मजा ही आ गया। और इधर पापा खा रहे हैं राजमा चावल। कैसा लगा है? स्पाइसी मस्त। तो गाइस, पापा आ चुके हैं दुकान से और ना मेरे लिए लाए हैं इतनी सारी चीजें। इतनी सारी चॉकलेट्स। पर मैं इन्हें अभी नहीं खाऊंगा, जब मेरा बुखार सही हो जाएगा तब खाऊंगा मैं। लेकिन बुखार कब हुआ? पर खांसी जुकाम तो हुआ है ना। हाँ, वो तो हुआ है। अरे जल्दी कर, सुबह पनवेल निकलना है। यम्मी। चलो भाई, अब मैं ट्राई करके बताती हूँ आपको। A few moments later. तो भाई कल की तैयारी पूरी हो चुकी है। चने भीगे हुए हैं। यहाँ पे आलू धो के रख दिए हैं क्योंकि हम आलू की सब्जी भी बनाते हैं। आर्यन प्लेट लेके आया था और साथ में मैंने ले लिए थे केले।
और यहाँ है माता जी। तो भाई कल हो गया कन्या पूजन, जो कि वीडियो आने के बाद होगा ऑब्वियसली। तो फिर आपको हम दिखाएंगे वो नेक्स्ट ब्लॉग में कि कितनी सारी कन्याएं आती हैं। सुबह सुबह हम उनको जल्दी से जो है कन्या पूजन कर दें, तब क्योंकि ना स्कूल में बच्चे जाते हैं अभी भी। अरे मम्मा मेरा भी तो स्कूल है। बेटा तेरा तो डेली हो रहा है, लेकिन 2 दिन से तो ये जा नहीं रहा है। बाकी कल देखो इसकी तबीयत कैसी रहती है। कैसा लग रहा है तेरे को? भाई जब तक ये स्कूल जाने का टाइम होता है ना, कि स्कूल जाने का टाइम है अभी, तब तक तो ये इतना बीमार होता है, ज़बरदस्ती खांसे जा रहा। और जैसे यूँ हो गया कि हाँ अब टाइम पूरा हो गया, उसके थोड़ी देर बाद लग गया अपने मस्ती करने में। ये तो ठीक होती है मम्मा। नौटंकी। तो गाइस यही था आज का हमारा पूरा दिन। और ये खांसी जुकाम मेरा अभी तक सही नहीं हुई है। और यही था आज का हमारा पूरा दिन। कल मिलते हैं आपसे एक नए ब्लॉग में। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको मिलते हैं कल एक नए ब्लॉग में। बाय।